Good morning, students. Today we will discuss very important topic, untouchability. As in our day-to-day life, we hear many think about untouchability. Untouchability means कि हम जिसे छूते नहीं है, और हिंदू जो संस्कृति है उसमें अगर हम किसी लोअर कास्ट के व्यक्ति को छू लेते हैं तो उससे अपवित्रता आ जाती है, ऐसी मान्यता हिंदू संस्कृति में है। हम आज इस सेशन में इसके कुछ इम्पोर्टेंट करैक्टरिस्टिक्स और अनटचेबिलिटी क्या है, हु आर अनटचेबल एंड व्हाई they were called so, and the problem faced by them, and the famous leader who worked for the education of the untouchability, and uske baad hum ye bhi dekhenge ki hum apne samaj mein untouchability ko kaise dur kar sakte hain. What is untouchability? A type of social organization in which a person, occupation, and position in life is determined by the circumstances of his/her birth. Untouchability is the practice of exclude a group by segregation some caste from the mainstream by social custom or legal mandate. The excluded group could be one that did not accept the norms of the excluding group, and historically include foreigners, nomadic tribes, law breakers, and criminals, and those suffering from a contagious disease. It could be a group that did not accept change of customs enforced by a certain group. This exclusion was a method of punishing law breakers and also protected traditional society against condition from strangers and the infested. A member of excluded group is known as an untouchable, or the pupil facing the social issue of untouchability were the untouchable. The term is commonly associated with the treatment of the Dalit community who are considering politics.
हु वर द अनटचेबल्स? दलित ऑल्सो नो एज अनटचेबल्स आर द मेंबर ऑफ द लोएस्ट सोशल स्टेटस ग्रुप इन द हिंदू कास्ट सिस्टम. All Dalit actually born below in the caste system, which include the four primary caste of Brahman, priest, Kshatriya, warriors and prince, Vaishnav, farmer and artisans and Shudra. Tenant, farmers or servant. As you are watching in my PPT, I have show triangle. In the topmost caste is Brahman. Second caste is Kshatriya. Third caste is Vaishnav. Or lowest caste is Shudra. जैसा आप इस मेरी पीपीटी में देख रहे हैं, जो ब्राह्मण था वो सबसे उच्च कोटि का माना जाता था और अभी भी माना जाता है, और उसका काम सबसे हाईएस्ट लेवल का एजुकेशन प्राप्त करना, मंदिर का पुजारी होना, इस तरह के काम थे. और जो क्षत्रिय था उसका काम देश की रक्षा करने का था, और जो वैष्णव थे वो कारीगर और फार्मर होते थे, और जो शूद्र थे वो शूद्र को किराए के, जैसे कृषक किराए पर कृषि का काम करना और सर्वेंट का काम करना, ये था. पहले ये जो वर्ण व्यवस्था थी इसमें कर्म के आधार पर इन्हें चार प्राइमरी कास्ट सिस्टम में बांटा हुआ था. बाद में इसे जन्म के आधार पर इन कास्ट सिस्टम में बांटा गया, यानी ब्राह्मण के घर में जन्म लेगा वो ब्राह्मण होगा, क्षत्रिय के घर में जन्म लेगा वो क्षत्रिय होगा, और वैश्य के घर में जन्म लेगा वो वैश्य होगा, और शूद्र के घर में जन्म लेगा वो शूद्र होगा. विद इन द दलित कम्युनिटी there are many division into subcaste. Dalit are divided into leader workers, street sweepers, cobbler, agriculture workers and manual scavengers. The latter group consider the lowest of the low and officially estimated at 1 million traditionally are responsible for begging village gavs, disposing of death animal and cleaning human excrete. तो इसमें भी जो caste system है, इसमें भी further sub caste division होता था, और जो दलित है उसमें भी sub caste division होता था. इसमें भी जैसे कि कुछ तो जो स्ट्रीट स्वीपर होते थे, कुछ कॉबलर होते थे, कुछ एग्रीकल्चर वर्कर होते थे, कुछ मैनुअल इसके वेंजर्स होते थे. तो इसमें भी, इसमें जो सबसे लोएस्ट था वो मैनुअल इसके वेंजर्स होते थे, और ये उस समय बहुत सबसे जो गंदा काम होता था कि जैसे मानव का जो
गंदगी है या मलमूत्र है उसको साफ करने का काम करते थे। एप्रोक्सीमेटली 3/4 ऑफ द दलित वर्कफोर्स आर इन द एग्रीकुलेटर सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी। इन मेजोरिटी ऑफ द कंट्री 4 मिलियन पीपल हु आर बॉन्ड लेबर्स आर दलित। दीज जॉब्स रेयरली प्रोवाइडेड इनफ इनकम फॉर दलित टू फीड देयर फैमिलीज और टू सेंड देयर चिल्ड्रन टू स्कूल। एज रिजल्ट मैनी दलित आर इम्प्रोवराइज्ड अनएजुकेटेड एंड इलिटरेट। Humans were born as untouchable as a form of punishment of misbehaviors in a previous life. If a person born into the untouchable caste, she or he could not ascend to the highest caste within that lifetime. Untouchable had to marry fellow untouchables and could not eat in the same room or drink from the same well as a caste member. तो यहाँ पर हमने ये भी देखा है कि जो जो दलित होता था उसके साथ में बहुत अलग सा व्यवहार किया जाता था उसे, जैसे कि मंदिर में जाने का अधिकार नहीं था उसे, कॉमन जो कुआं था उससे पानी पीने का अधिकार नहीं था, और किसी भी उच्च जाति के सामने उसे जूते तक पहनने का अधिकार नहीं था, और अगर ऊंची जाति का कोई व्यक्ति उसके सामने आ जाता था तो उसे अपनी गर्दन झुकाकर या अपनी चप्पल को अपने सर के ऊपर रखकर जाने का भी कई बार हमें देखने को मिला है कि इस तरह की घटनाएं हुई हैं। आज भी हम न्यूज़पेपर में देखते हैं कि जो दलित है या निम्न जाति का है उसकी अगर बारात या उच्च जाति के मोहल्ले में से निकलती है तो उसके साथ दुर्व्यवहार किया जाता है। इवन कई जगह तो बहुत सारी और भी घटनाएं हमें देखने और सुनने को मिलती हैं। अब हम ये देखेंगे कि जो इंडिया में क्या क्या घटनाएं इनके साथ में दलितों के साथ में होती है। इंडिया इन्फ्लुएंसेबल फेस वायलेंस एंड डिस्क्रिमिनेशन। मोर देन 160 मिलियन पीपल इन इंडिया आर कंसिडर्ड अनटचेबल। पीपल टेंटेड बाय देयर बर्थ इनटू द कास्ट सिस्टम दैट डीम्स देम इम्प्योर less than humans. Human right abuse against the people known as Dalit are legal. A random sampling of headline in mainstream India's newspaper tells their story. Dalit boy beaten to death for plucking flowers. Dalit boy for, जैसा कि हमने देखा किसमें दलित बॉय को क्या किया गया, न्यूज पेपर की हेडलाइन में कई बार आता है और आपने सुना भी होगा कि एक दलित बॉय को
फूल तोड़ने पर, यानी कि बगीचे में, कॉमन बगीचे में या किसी उच्च जाति के वाले के यहाँ से फूल तोड़ने के बाद उसे मार मार कर हत्या कर दी गई, और पुलिस के द्वारा दलित जो बॉय है उसको 3 दिनों तक टॉर्चर किया गया। तो इसमें और दलित बॉय को, दलित को नेगेट परेड कराई गई, और दलित को लॉकअप में मार मार कर उसकी हत्या कर दी गई। दलित वुमेन के साथ गैंग रेप हुआ और उसे नेकेड परेड कराई गई। और इन सब उसमें जो पुलिस है वो एक मूक दर्शन बनकर देखती रही। तो ये हमने कुछ वायलेंसेस देखे, और ये भारत में बहुत प्राचीन समय से ही इस तरह की घटनाएं हम देखते आ रहे हैं कि दलितों के साथ किस प्रकार का दुर्व्यवहार किया जाता था। दलित आर नॉट अलाउड टू ड्रिंक फ्रॉम द सेम वेल्स, अटेंड द सेम टेम्पल, वियर द शू इन द प्रेजेंस ऑफ एन अपर कास्ट, और ड्रिंक फ्रॉम द सेम कप्स इन अ टी स्टॉल। यानी कि हम कितना अमानवीय व्यवहार कर रहे हैं दलितों के साथ, भारत में होता आया है दलितों के साथ अमानवीय व्यवहार, जिसमें उन दलितों को कुएं से पानी, जो कॉमन कुआं होता था उससे पानी पीने का अधिकार नहीं होता था, और किसी मंदिर में जाने का अधिकार नहीं होता था, जूते पहनने का अधिकार नहीं होता था, क्योंकि उन्हें अछूत माना जाता था। अछूत मतलब जिसे हम छू नहीं सकते, उसको छूने से क्या होगा, हम अपवित्र हो जाएंगे। तो भारत में इस तरह की जो गतिविधि है वो होती आई है, और इसके लिए भारत के बहुत सारे प्रावधान भी करे हुए हैं कि जो कि इस तरह की घटनाओं को कैसे रोका जाए। भारत के अनुच्छेद 17 में इस तरह का प्रावधान है कि सॉरी फॉर इंटरप्शन, कि भारत में इस तरह का बहुत सारे कठिन प्रावधान किए गए हैं ताकि इस तरह की घटनाओं को रोका जाए। भारत के संविधान अनुच्छेद में इस तरह की जो घटनाएं करने वालों को दंड दिया जाता है। अब हम ये देख लेते हैं कि जो हमारे कुछ फ्रीडम फाइटर हैं और जिन्होंने दलितों के लिए बहुत महत्वपूर्ण काम किया है, उनकी एजुकेशन के लिए, उनके उत्थान के लिए, उसमें सबसे बड़ा नाम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का आता है। आपके लिए ये आज का होमवर्क है कि आप डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने क्या-क्या काम करे हैं दलितों के लिए और भारतीय संविधान में इनका क्या योगदान रहा है, इसे आज आप अपने गृह कार्य में करेंगे। इसके लिए आप एक प्रेजेंटेशन तैयार करेंगे कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दलितों के लिए क्या-क्या काम किया है। दूसरा जो नाम है मोहनचंद करमचंद गांधी। मोहनचंद करमचंद गांधी को हम अपने राष्ट्रपिता के नाम से भी जानते हैं।
इनका जन्म 2 अक्टूबर 1869 को हुआ था और इन्होंने दलितों के सुधार के लिए बहुत सारे काम किए थे। तो ये भी आपका आज का असाइनमेंट है कि आप डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और मोहनचंद करमचंद गांधी जी ने दलितों के लिए क्या क्या काम किए हैं, इसको आज आप अपने उसमें करके लाएंगे। अब हमने ये तो देख लिया कि दलितों के साथ बहुत कुछ अमानवीय हुआ है, अब उसकी रोकथाम के लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या हमारे सजेशन होंगे, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। सजेस्टिव मेजर्स ऑफ इरिडक्शन ऑफ अनटचेबिलिटी इन इंडिया। अनटचेबिलिटी इज अ बोर्ड फॉर ह्यूमैनिटी, ए रूट कॉज फॉर द बैकवर्डनेस ऑफ द हिंदू सोसाइटी एंड सीरियस प्रॉब्लम ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन। इन स्पाइट ऑफ गवर्नमेंटल एंड नॉन गवर्नमेंटल स्टेप्स, अनटचेबिलिटी स्टिल प्रसिस्ट मोर और लेस इन एवरी पार्ट ऑफ द कंट्री। द मेन रीजन फॉर द प्रसिस्टेंस ऑफ अनटचेबिलिटी इन इंडिया मे बी ड्यू टू द फैक्ट दैट हरिजन देमसेल्फ आर नॉट प्रिपेयर टू गिव अप प्रिविलेज विच दे हैव गॉट थ्रू द कॉन्स्टिट्यूशनल एंड अदर मीन्स। नाउ आई विल गिव सम सजेशन फॉर कि हम जो अनटचेबिलिटी है या इस तरह की घटनाओं को हम कैसे रोकें, उसके लिए हम अब कुछ सजेशन को परिचर्चा कर लेते हैं। सबसे पहला है स्प्रेड एजुकेशन। जब शिक्षा का विकास होगा तो सबको ये समझ में आएगा कि ये अमानवीय व्यवहार हमें नहीं करना चाहिए और अगर हम ये अमानवीय व्यवहार करते हैं तो हम दंड के भागीदारी बन सकते हैं और इसके लिए हमारी सरकार और जितनी भी हमारी गैर सरकारी संस्थानें हैं उनको निरंतर प्रयास करना चाहिए कि अधिक से अधिक क्या हो, शिक्षा का विकास हो जिससे लोग जागरूक हो और इस तरह का अमानवीय व्यवहार न करें। दूसरा सजेशन मेरा ये होगा कि इनको इकोनॉमिक फैसिलिटीज दी जाए, आर्थिक सहायता दी जाए सरकार के द्वारा और गैर सरकारी संस्थानों द्वारा, ताकि जो ये दलित है या ये लो कास्ट है इनको आर्थिक मदद के द्वारा, जब उनको आर्थिक मदद मिलेगी तो क्या होगा, वो शिक्षा की ओर बढ़ेंगे। दूसरी बात, जो गंदा काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं उस पर क्या लगेगी, रोकथाम लगेगी। उससे क्या होगा कि जो दलित है वो शिक्षित होकर उच्च नौकरियों को प्राप्त करेगा, उनको अधिक से अधिक नौकरियां दी जाएं और जो समाज में एक छत्र चला आ रहा है कि सिर्फ जो उच्च वर्ग है उसे ही नौकरी मिले, ऐसा नहीं हो, दलितों को भी बराबर अधिकार मिले उनको नौकरियां प्राप्त करने का,
कड़े कानून बनाए जाएं ताकि जो इस तरह की कोई घटना होती है तो उसके भय से प्लस में उस दंड के अपराध जब मिलता है किसी को तो क्या होगा, इस तरह की घटनाएं कम होंगी। कैरियर गाइडेंस की सलाह दी जाए, इनके लिए सरकार के द्वारा या अन्य संस्थाओं के द्वारा उनके लिए क्या क्या और बेहतर अपॉर्चुनिटी हो सकती है इसकी सलाह दी जाए। और इंटर मैरिज जो मैरिज है इसको प्रोत्साहन दिया जाए। जैसे कई जगह हमने सुना है और आप भी न्यूज़पेपर में देखते होंगे कि इंटर मैरिज अगर कोई कर लेता है तो किस तरह से पंचायत के द्वारा उसे दंड दिया जाता है या किस तरह से उसे पनिशमेंट किया जाता है। इस तरह की घटनाओं को रोक लगाया जाए तो क्या होगा इससे कि जो जो दलित की जो पोजीशन है उसमें धीरे धीरे सुधार आएगा, उसको दलित नाम से या उसको भंगी मतलब इस तरह के नाम से न संबोधित किया जाए जो हमारे संविधान में जिन पर रोक है उनको। जैसे आपने देखा भी होगा कि दलितों को गरीब से तबके से इलाके में रहते हैं जहाँ मकान की सुविधा नहीं है तो उन्हें हाउसिंग की फैसिलिटी दी जाए। और इस तरह से हम दलितों में जो छुआछूत है उसे हम दूर कर सकते हैं। इससे रिलेटेड जो क्विज है वो मैंने आपके पैनल पे डाल दी है, आप लोग अपनी जो पैनल है उसे चेक करें जिससे आपको ये क्विज कर लेंगे। और आज का जो आपका दो असाइनमेंट है, प्रिपेयर प्रेजेंटेशन ऑन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एंड मोहनचंद करमचंद गांधी, इसके ऊपर आपको दो पीपीटी प्रेजेंटेशन बनानी है जिसमें आप ये बताएंगे कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने और महात्मा गांधी जी ने जो अनटचेबिलिटी के लिए क्या क्या काम किया है। थैंक यू। Of sports, cultural, collegiate system we are having. So in every aspect we try to